शेर कारोबार करता है, अपनी सल्तनत खुद बनाता है, खुद रिस्क लेता है, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी और अकाउंटेबिलिटी का बोझ खुद उठाता है, शिकार भी खुद खाता है, खुद बनाता है, मगर जंगे भी खुद लेता है। 9 to 5 इज अ गुड वे ऑफ लिविंग लाइफ। बचाने के लिए लोग आ जाएंगे काफी तुम्हें। 5 बजे के बाद कोई जिम्मेदारी नहीं है तुम्हारे ऊपर। घर गए, बात गई, खत्म। मगर वो चीज नहीं होगी जो खुद जंगल क्लेम करने में बनाई जाती है। वो बहादुरी, वो लहजा, वो नहीं हो सकती जब तक के सारे का सारा ब्लेम आदमी